हे फ्रेंड्स, आप द मैन वाचिंग द फ्लाई। और इस वीडियो के अंदर मैं बनाने वाला हूँ एक ग्लाइडर सिर्फ पेपर और प्लास्टिक पाइप्स का यूज़ करके। इस वीडियो के बारे में बोला था आपने। दो चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइस, विच इज़ लाइक एंड सब्सक्राइब। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इस वीडियो को तुरंत से लाइक करो एंड चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब करो। और अपने आइडियाज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, मैं उन सारे आइडियाज़ को ट्राई करूँगा। And without wasting any more time, let's start with this video. We are all the heroes.